ये क्या है? व्हाट इज ये क्या है? ये आप मुझसे ज्यादा बेहतर जानते हो क्योंकि आप सुपरविजन कर रहे हो। यार मैं मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਜੱਟਾਂ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਨੇ ਦੱਸਣਾ। ਇਹ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦੀਆਂ ਜੜ੍ਹਾਂ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਨਾ ਇਹ ਹਿੱਕ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਅਸਾਂ ਥੱਲੇ ਬੋਰ ਕਰਕੇ ਇਹ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਉੱਤੋਂ। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, की हाल चाल है ना? तबीयत से ठीक है यार। अज अस खान जा रहे हैं खाना, ते मेरे नाल वाला फ्रेंड भी जेड़ा है ना, दोस्त है, वो भी तो खाना खाना है। अगेरे नहीं है खाता पहली दफा यार, ये देख लियो पहली दफा पता बंदा खाना खाना जमया ते खान लगे पहली दफा। लेकिन स्वाद आओगे खाना खान है? आसो नहीं ये नहीं आंदे ते असा जाने। चाबी मेरे भाई मेरे कोल कोई नहीं, चाबी तू वेख ला। तो शाम सा गड्डी चलते बैठे ने ते जे आ जाओ खाना खाओ। इतने लगाना लाइव वाला बटेरे नहीं, ये नहीं बटेरे नहीं, ये तू आप ना ऊंचा बोल, नाके न बोल, ऊंचा बोल, फुल A few moments later. चलो जी काम स्टार्ट करिए हैं। अच्छा के काल आ गई तो यार एंड टाइम प्रोग्राम वाड़ छोड़े एवं बस फिल्म ही कर रहे हैं मेरे नाल तू जड़ा ना। अच्छा जी अज तुहानू असां विखाने एक बड़ी मजेदार जी चीज़ के विखाना भला तेन पता है? क्रेन वेखी हुई नहीं, कोई नहीं क्रेन ना वेखी हुई होनी है, बड़े चलाक हैं पे मेरे व्यूवर। ते एक इत्थे इन्हां बिल्डिंग दी जड़ां विखाने हैं। तो वेखी हुई हैं? हाँ तो वेखी हुई हैं बिल्डिंग की जड़ें क्या? अगर इन्होंने तफसील दसी जाना प्रोग्राम फिर बढ़ जाना है। मैं ओ जेड़ा जटाकी जबान दसीए ताकि उन्हें समझ आ जाए। ते तो वेखी हुई ने? नहीं मैं कोई नहीं। तू क्यों नहीं वेखियां? इतनियां ते पईयां। अच्छा अहीं होया ए वेखो नहीं नजर आ क्यों नहीं आ रही नजर? हाँ ए वेखदे पे हो ਇਹ ਜੜਾ ਨੇ ਕਿਉਂ ਜੜਾ ਨੇ ਇਹ ਅਸਾਂ ਦੱਸਾਂਗੇ ਰੋਟੀ ਖਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਗੱਡੀ ਨਾਲ ਲੱਗੀ ਏ ਤੇ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਰੋਟੀ ਖਾ ਕੇ ਫਿਰ ਦੱਸਨੇ ਆ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਜੜਾ ਨੇ। ਤੇ ਇਹ ਜੜਾਂ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਇਹ ਉਸਤਾਦ ਹੋਰੀ ਦੱਸਣਗੇ। ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੱਸਾਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਕਿਉਂ ਤੇ ਤੂੰ ਕੀ ਚੱਲ ਬੰਦ ਕੈਮਰਾ ਨਹੀਂ ਬੰਦ ਹੋਣਾ। ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ? ਤਬੀਅਤ ਠੀਕ ਹੈ? A few moments later. चलो जी असां खाने ते पहुंचण वाले हैं। के पके हुए सी मैं दस ना पक्का आज चिट्टे चने नहीं नहीं आज लोबिया पके होना है, पक्की गल है। अरे तो आ रहे हाँ मैं तो वही लगता है। हाँ एतवार ही तो सुनसान है यार। मैं सर रोटी खा के चले गए ने हर बंदा अपना सब तो पहले हमने मतलब कि एंड ते हमने। चलो जी A few moments later. स्टार्ट करना मैं भी बिस्मिल्लाह पढ़ना ते स्टार्ट करिए खाना ते असां करांगे भाई छोटी जी ब्रेक। 20 minutes later. माशाल्लाह जी मैं खाना शाना खा के आ रहे हैं ते नाल मेरे दोस्त भी आ रहे हैं। ते हुण जरा सानू एक होर इंजीनियर भी लभ गया है, ओहदे कोल पुछांगे कि ये केश है। उरे आओ ना, ये क्या है? व्हाट इज ये क्या है? ये आप मुझसे ज्यादा बेहतर जानते हो क्योंकि आप सुपरविजन कर रहे हो। यार मैं थोड़े को पूछ रही हूँ, मैंने पता है। तो अपनी ना पंजाबी है दस यार, पंजाबी है। इसको स्पाइरल बोलते हैं, ये जो पूरा अच्छा बना। सही है। फिर इसके बाद जो है ना ये सही है लगे। अच्छा ये गैप अभी 6 इंच पे भी दे सकते हो आप, 5 इंच पे भी दे सकते हो। सही है। सूतर का सरिया है और इंची का लगा हुआ। सही है, समझिए। सही है। बाकी बिल्डिंग शेड्यूल ये खुद बनाएगा आपको एक्सेल पे और वो आप लोगों के साथ शेयर करेगा। नेक्स्ट अच्छा अच्छा गल सुनो,
ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਜੱਟਾਂ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਨੇ ਦੱਸਣਾ, ਇਹ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦੀਆਂ ਜੜ੍ਹਾਂ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਨਾ ਇਹ ਇੱਕ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਅਸਾਂ ਥੱਲੇ ਬੋਰ ਕਰਕੇ ਇਹ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਉੱਤੋਂ ਅਸਾਂ ਕੰਕਰੀਟ ਭਰ ਦਿਆਂਗੇ। ਫਿਰ ਇਹ ਉੱਤੋਂ ਨਿਕਲ ਅਸੀਂ ਉੱਤੇ ਸਾਡੀ ਫਿਰ ਕੰਕਰੀਟ ਹੋਏਗੀ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਬਿਲਡਿੰਗ ਨਿਕਲੇਗੀ। ਇਹ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੱਟਾਂ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਵਿੱਚ ਸਮਝਾ ਸਕਦਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਜ਼ੂਲ ਖਾਪ ਖਾਪ ਕੇ ਮਰ ਜਾ। ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰਾ ਵੇਖ ਲਿਓ, ਤੁਹਾਡਾ ਖਾਬ पूरा हो जाए। चलो अगर चलिए गल खत्म करिए, ठीक है। तुसा कुछ दसना चाहते हैं इन्हों बारे? नहीं कोई नहीं हैं तुसा इस तरह एक्सप्लेन कर देता है, फिर हमें जरूरत ही नहीं पड़ी। हाँ जरूरत ही नहीं आपने है। उनको ऐसे समझाया जैसे उनको जो है ना कील लग गया। अभी इनको रट्टा लग जाएगा। याद कर ली थी मैं नाजरीन स्लिप होने लगा, क्योंकि मैं पंजाबी गल करना, लेकिन एक गेयर लगा है पहला ना उर्दू वाला, लेकिन मैं आखा नहीं पीछे वापसी करने, मैं गेयर कढ़िया फिर मैं पंजाबी अभी हम जा रहे हैं फुटबॉल की तरफ। फुटबॉल देखने इसको क्या बोलते हैं? किस नो? ये जो सामने है यार नाजरीन बलूची खेल रहे हैं, ਤੁਹਾਨੂੰ आपको दिखाते हैं। नाराज ना हो, मसूद फुटबॉल दिखाइए। फुटबॉल पीछे देखे खेल रहे हैं, फुटबॉल तो नहीं है यार, वॉलीबॉल कहते हैं यार। क्या कहते हैं? वॉलीबॉल खेलते हैं। वॉलीबॉल वॉलीबॉल, बल्ली हुई बॉल। कहाँ से आते हैं ये लोग? ऐसे लोग कहाँ से आ जाते हैं? ओए मार बलो। असा खाना वगैरह खा लिया है सी ते जरा गपशप लाइए ते हुन अपने रूम की तरफ जा रहे हैं। मोबाइल चेक टावर करते 2 पे खाए। हैं। टावर 2 पे। क्या चीज? टावर 2 सी पे नहीं, टावर 2 पे। क्या? हाँ ना, आगे बसेंगे। राजा का ना चाबी रख। चाबी रख। हुन असां जा रहे हैं सीढ़ियां ते माशाल्लाह खाना शाना क्या पके? दाल पकी हुई सी, बड़े तड़के ला के। की कह रहे थे? पता नहीं क्या गल कह रहे थे। चलो आखन दी। अच्छा असा कमरे च पहुंच गए हैं, रोटी शोटी खा के। ओए क्या करता पे? ये क्या मजाक कैसे पूछना है? समय शुगर वाली गल्लां कीतियां, मैं दो त्रै गल्लां कीती, मैं सारी कटरियां राह लै दित्ती। माशाल्लाह मैं अपने कमरे च इन हो गया। माशाल्लाह मैं कमरे च अपने इन होया। ਹੁਣ ਇਸ ਐਡੀਟਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਵਲੌਗ ਚਾੜਾਂਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ब्लॉग यार उतली बिल्डिंग से चढ़ने में ब्लॉग चढ़ना है, ब्लॉग करके चढ़ने, ब्लॉग साइडा से चढ़ते रहने दिन टाइम ना। ख्वाब आ रहे हैं फिर क्या करिए, ख्वाब ही आने इतना साइड निकलना, साइड दे रहे। हाँ कोई नहीं, नाल ही थोड़ियां बहुतियां रखनियां पैंदियां ने। अच्छा जी नाजरीन, अस अज कोशिश की है कि अच्छा ब्लॉग लैके आइए जी, भी साडी रूटीन शूटीन है यो असां सारी तुहाडे अगे कढ के रख दी है। ते हुण तुसां साडा चैनल सबसक्राइब करो, साडे वीडियो लाइक करो, अच्छे अच्छे कमेंट करो। शुक्रिया, थैंक्स।